अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी परेशानी की जो तकरीबन हर घर में आम है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं खांसी की। लेकिन जरा ठहरिए, ये सिर्फ आम खांसी नहीं बल्कि वो परेशान कुन खांसी जो रातों की नींद हराम कर देती है। जो रोजमर्रा के कामों में रुकावट डाल देती है और कभी कभी तो लगता है कि इससे जान छुड़ाना मुश्किल हो गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि खांसी का इलाज आपके किचन में छुपा हुआ है? जी हाँ, ऐसे घरेलू टोटके जिन्हें आप न सिर्फ आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं बल्कि ये आपकी सेहत के लिए महफूज भी हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखें क्योंकि आखिर में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जो खांसी को फौरी तौर पर खत्म कर सकता है, और वो भी बगैर किसी महंगे इलाज के। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि खांसी क्यों होती है। क्या ये सिर्फ गले की खराश की वजह से है या आपके फेफड़ों में कोई खराबी है? खांसी दो किस्म की हो सकती है, खुश्क खांसी और बलगम वाली खांसी। खुश्क खांसी में गले में खारिश और खचाव होता है लेकिन बलगम नहीं निकलता, जबकि बलगम वाली खांसी में सीने में जमी रतूबत निकलने लगती है और ये कभी कभार सांस लेने में दुश्वारी का सबब भी बनती है। ये जानना जरूरी है कि हर खांसी के लिए दवा लेना जरूरी नहीं। बाज़ औक़ात कुदरती अजज़ा से बेहतर कोई इलाज नहीं होता। ये सस्ते, आसान और बगैर किसी मुज़िर असरात के होते हैं। अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जो आपकी खांसी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं शहद और अदरक की। शहद एक कुदरती एंटीसेप्टिक है जो गले की सोजिश को कम करता है और खांसी को आराम देता है। अदरक में पाया जाने वाला अंसर जंजीरुल गले की जलन को खत्म करता है और बलगम को आसानी से निकालने में मदद देता है। एक चम्मच शहद में एक चटकी अदरक का रस मिलाकर दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। चंद दिनों में आप हैरान रह जाएंगे कि खांसी कहाँ गायब हो गई। आपने हल्दी के बारे में तो सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हल्दी और दूध का इम्तिजाज खांसी के लिए जादुई असर रखता है? हल्दी में पाया जाने वाला करक्यूमिन एक कुदरती एंटीबायोटिक है। गर्म दूध गले की जलन को खत्म करता है और सुकून फराहम करता है। रात को सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीएं। ये न सिर्फ खांसी को खत्म करेगा बल्कि आपकी नींद भी बेहतर होगी। लहसुन को अक्सर लोग सिर्फ खाने का हिस्सा समझते हैं, लेकिन ये खांसी के इलाज के लिए बेहतरीन है। लहसुन में मौजूद हेलिसन वायरस और बैक्टीरिया को खत्म करता है। शहद इसके कड़वे जायके को कम करके खांसी को पुरसुकून करता है। 2 लहसुन के जौं को कुचलकर 1 चम्मच शहद में मिला लें। दिन में 2 बार ये नुस्खा आजमाएं और नताइज देखें। तुलसी के पत्ते सदियों से आयुर्वेदिक इलाज में इस्तेमाल हो रहे हैं। ये कुदरती एंटीऑक्सीडेंट हैं और सानस की नाली को साफ करते हैं। 5 तुलसी के पत्तों को पानी में उबाल कर चाय की तरह पी लें। इससे खांसी में फौरी आराम मिलेगा। लौंग खांसी के लिए एक आजमूदा टोटका है। इसमें मौजूद योगिनुल गले के दर्द को कम करता है और खांसी में सुकून देता है। लौंग को भवन कर इसका सुफूफ बना लें और शहद के साथ इस्तेमाल करें। अगर खांसी बलगम वाली हो तो भाप लेना बहुत मुफीद है। भाप न सिर्फ सांस की नाली को खोलती है बल्कि सीने में जमी रतूबत को भी नरम करके बाहर निकालती है। गर्म पानी में चंद कतरे यूकलिप्टस ऑयल डालकर भाप लें। दिन में 2 बार ये अमल करें। खांसी की सबसे आसान और मौसर इलाज नमक के पानी से गरारे हैं। ये गले की सोजिश को कम करते हैं और गले को साफ करते हैं। नीम गर्म पानी में 1 चम्मच नमक डालकर गरारे करें। ये नुस्खा आपकी खांसी को चंद घंटों में खत्म कर सकता है। सौंफ गले को साफ करती है और दारचीनी एंटी इन्फ्लामेटरी असरात रखती है। 1 कप पानी में 1 चम्मच सौंफ और 1 टुकड़ा दारचीनी डालकर उबालें। इसमें शहद मिलाकर दिन में 2 बार पीएं। ये टोटके जरूर आजमाएं, लेकिन अगर खांसी कई दिनों तक बरकरार रहे तो फौरन डॉक्टर से रुजू करें, खास तौर पर अगर खांसी के साथ बुखार या सांस लेने में दुश्वारी हो। नाजरीन, ये थे वो घरेलू टोटके जो खांसी को फौरी तौर पर खत्म कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने ये नुस्खे आजमाए हैं तो हमें नीचे कमेंट्स में अपनी राय जरूर दें। हमें दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।